सो आज मैं बर्गर किंग गया था, मेरा चिकन विंग्स खाने का मन था। सो आई ऑर्डर रेगुलर चिकन विंग्स एंड फ्राइड चिकन। सो आप बताओ, अगर आपका चिकन विंग्स खाने का मन होता तो आप कहाँ जाना प्रेफर करते हो? सो दिखने में कुछ ऐसे लग रहे थे, लाइक देवर एवरेज, कुछ खास नहीं लगे मुझे। देन मैंने ट्राई करे चिकन विंग्स एंड चिकन विंग्स वर लाइक रियली गुड। सो चिकन जो था वो बहुत जूसी था एंड क्रिस्पी था। सो आई वुड रेट इन 9/10। एंड देन मैंने ट्राई करे फ्राइड चिकन तो एवरेज था भाई, कुछ खास नहीं था इसमें। सो आई वुड रेट इट 6.5/10।